देखेंगे कि मेट्रोपोल पुश टाइप फ्लश वॉल्व को कैसे रिपेयर करते हैं और इनमें क्या क्या इश्यूज आते हैं। सभी फ्लश वॉल्व में सेम टाइप इश्यूज आते हैं और उन्हें रिपेयर करने का तरीका भी लगभग सेम ही होता है। फ्लश वॉल्व की लाइन में डस्ट या फिर पानी में से बहने वाला कचरा फंसने की वजह से फ्लश लाइन के होल्स ब्लॉक हो जाते हैं, जिससे एयर पास नहीं हो पाती, जिसकी वजह से फ्लश चालू रह जाता है। सॉल्यूशन। इसको हम राइट से घुमा के ये वाला अंदर का पार्ट खोल लेंगे। खोल के देखते हैं गाइस। देखो इसके अंदर कितना कचरा भर्ती हुआ है। ये कचरा सब हम लोग वॉश करेंगे। ये वाला तो वॉश हो गया। अब इसका अंदर का थोड़ा सा वॉश कर देते हैं। इसका अंदर का हो गया वॉश। अभी इसको सही तरीका का फिट करना है। जैसे खुले थे इसका अंदर वाला, इसको लेफ्ट में घुमाना, राइट में नहीं। जब खुलते वक्त इसको राइट में घुमाना और लगाते वक्त लेफ्ट में घुमाना, मतलब बाएं तरफ। तो इसको घुमा के लगा दो। ये वाला बैठ जाएगा। तो इसके बाद इसका एक वाशर रहता है जो मेन काम करता है, वाशर। इसको वाशर इसके अंदर बैठाना है, छोटा सा गोला वाला। ये वाशर सही तरीक़ा से प्रॉपर बिठाना है आप लोग को, पूरा सही से। उसका एक रहता है, मतलब बीट जैसा रहता है वाशर बैठने का जगह, उधर बैठा लेना। फिर इसको सही तरीक़ा से सेट कर लेना। जैसे खुले थे हम लोग, इसको सब कुछ बैठा के सही से। ये वाला इसका जो नट रहता है, इसको थोड़ा सा ऑयल वगैरह दे के थोड़ा सा स्मूथ कर देना। वो ऑयल दे के इसको सेट करना रहता है। बस ऑयल दे दो और इसको सेट कर दो। सेट करके देखो। टाइट हो गया। अब इसका स्प्रिंग कसना है। स्प्रिंग कस के इसका ढक्कन लगा देना है। गाइस ये अब हो गया है सही। आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय बजरंग बली।